हुए जी जो पराया धन लेके आते हैं जी तो किसी भी तरीके से लेके आते हैं वो प्रपंच है। जी जो संत जितने भी हैं ये प्रपंच करते हैं प्रपंच इसको प्रपंच कहा है जो जहाँ गुरु बन के बैठे हुए हैं, जो गुरु बन के बैठे हुए हैं जो संत बन के बैठे हुए हैं जी जो कहते हैं हमने गुरु जी की बड़ी मूर्ति बनवानी है जी जी प्रपंच है भक्तों ने मूर्ति पूजा से मना किया हुआ है गुरबाणी में जी मूर्ति पूजा का खंडन किया हुआ है जी तो भाई पैसा इकट्ठा करके मूर्ति बनवाने का फायदा क्या जी ये प्रपंच है जी जी जो कहते हैं तुम मुझे पैसा दो मैं प्रचार करूंगा जी ये प्रपंच है जी जी जो कहते हैं डेरा बनवाना है संगत को प्रचार करना है ये परपंच है जी ये परपंच पहले भी ऐसे ही होते थे तभी भक्त जी ने लिखा है जी पहले भी करते थे लंगर लगाना है जी जी सेवा करनी है जी जी ये परपंच है जी जी इसको छोड़ा नहीं भक्तों की बात समझ के कबीर जी की बात समझ के छोड़ा नहीं जी बल्कि इसे सीख ले ली जी की कि किस तरह प्रपंच कर रहे हैं किस तरह लोग ज्यादा जल्दी फस जाते हैं जी जी ये कुछ पैसा आप रख लेते हैं जी कुछ लोगों में बांट देते हैं जी और लोगों के अंदर वाह भाई किसकी होती है संतों की बिल्कुल पैसा लोगों का है जी दिया लोगों ने जी भाई संत की बिल्कुल ये प्रपंच है प्रपंच कपट है ये जी बहु पर कर पर धन लिया सुत दारा पे आन लुटावे जी सुत कहते हैं सुपुत्र को जी दारा कहते हैं स्त्री को जी पचास हजार रूपया इकट्ठा किया जी दस हजार घर में दिया चालीस हजार बांट दिया जी सुत दारा पे लुटा दिए बिल्कुल तो फिर इन्होंने कौन सा जमीन में गड्ढा खोदा था जो इनके पैसे फ्री में मिल गए इनको तो बिल्कुल बिल्कुल प्रपंच है जी ये लोग जो कर रहे हैं ये सब ढोंग है सब ढोंग ए खालसा जैसे बनाना गुरुजी की मंदर बड़ी सारी मूर्ति बनाना ये भी प्रपंच बनाना जी गुरुद्वारा बनाना जी गुरुद्वारे पे सोना चढ़ाना मंदिर पे सोना चढ़ाना ये सारा प्रपंच है ठीक है जी ठीक है भगवान ने क्या करना है भगवान जो तीनों लोगों का मालक है खुद ही कहते हैं सभी कहते हैं जी जी फिर उसको छोटे से एक कितनी बड़ी बिल्डिंग बना देंगे उसमें कैद करना चाहते हैं उसको लगता तो ऐसा ही है सब घट राम बोला भक्तों का निर्णय ये है तुम्हारे अंदर है वो जी अपने अंदर नजर मारो जी जी पहले तो लोगो को अपने आप का ही नहीं पता हम कौन है शरीर आपा मानते हैं खुद को खुद को आपा मानते हैं तभी इस शरीर की मूर्तियां बनाते हैं जी मूर्ति तो शरीर की बनी जी फिर वो अभी मूर्ति पूजक है बिल्कुल सत्य वो तो भक्ति के आसपास भी नहीं है भक्ति करनी किसने करनी किसकी है किस ये तो दूर की बात है जी वो तो अभी शरीर पे कपड़े पे खड़े हैं कपड़े पे जी जी भगवान का है सारा भगवान के सभी बच्चे हैं खुद ही कहते हैं जी तो फिर वो नहीं निकाल सकता भगवान कम शक्तिशाली है ज्यादा हो गए जी जी भगवान को जो माया त्यागने की बात करता है जी उसको ये माया देकर खुश करना चाहते हैं, बिल्कुल पंचम पाशा का एक शब्द है जी चौपदे वाणी के अंदर जी वो कहते हैं अगर सोना देकर परमेश्वर मिल जाता ना जी रावण कोई भिखारी नहीं था बिल्कुल सत्य राजा था जी जी सोने के अंदर तोल सकता था जी लेकिन वो भेंट क्या करता है शीष जी यहाँ पे शीश ही लगता है जी शीश क्या है? अपनी मन मत है जी अंतरात्मा की आवाज राम की आवाज है जी अगर किसी को तो वो सुनाई नहीं देती ये बाणिया है भक्तों की कबीर जी को तो सभी मानते हैं जी जी फिर ये कबीर ही कह रहा है हम कहा कह रहे हैं हम तो व्याख्या ही कर रहे हैं या खुद से कर दे की तुम गलत कर रहे हो हम सही कर देते हैं जी खुद से कर दे कुछ जी, करते भी नहीं है जो हम बताते हैं उसको मानते भी नहीं है करनी आती नहीं है ना करनी प्रपंच छूटेगा वो कैसे कहोगे फिर जी माया दे दो तो मैंने डेरा बनवाना है जी डेरे में क्या करोगे प्रचार ही करोगे बिल्कुल ये हम भी तो घर से बैठे कर ही रहे हैं जी भक्तों ने कौन से डेरे बनाए थे दिखाओ पे जी जी ये सारा प्रपंच है इनका सत्य तारा पे आन लुटावे घर में जाके बच्चों पे और बीवी पे लुटा देते हैं जी जी। मन मेरे भूले कवट नीजे कबीर जी क्या कहते हैं मन मेरे मेरे मना अपने मन से बात कर रहे हैं जी भूले ना कीजे इस कपट में तू मत फस जाएगा जी हमने नहीं करना ये जी मनाना है अपना मन बिलकुल आप आप से लड़े जी अपने मन के साथ खुद ही लड़ना है मन को जीतना है जी तो जग जीतना है बिल्कुल जितने संसार जीतना है वो ये काम करे जी जी संसार माया में है बिल्कुल तपो राज, राजो नर्क, नर्क जो राज की तरफ भागेगा नरक में भी जाएगा जी, जी नरक भी उसी के लिए है जी लड़ना है अपने मन से मन को समझाना है जी घर में बैठ के समझा लो बिल्कुल ये परपंच करने से कपट करने से क्या हो जाएगा कुछ नहीं होगा। पैसा ले लो पैसा दान करो इससे क्या हो जाएगा तुम तो लोगों को बल्कि लोभ की तरफ लेके जा रहे हो अभी तो तुमने अपना खुद का लोभ नहीं छोड़ा है। जी माया के साथ परमेश्वर को खुश करोगे संतों ने भी त्यागी होती है माया संतों ने भी बिल्कुल कहत कबीर संतन की बैरन जी तीन लोग की प्यारी, प्यारी जी ये तो संतों की भी बैरन होती है बिल्कुल बिल्कुल इससे परमेश्वर को कहा खुश करने की बातें करते है तो मन मनाना था अपना जी दूसरों की छोड़ दो तुम अपना करो जी पहले मन प्रबुद्ध है अपना पक्ष है अवर रिझाव है दूसरों को रिझाने की बात तब करो जी जी लोगों पे इनकी बात का असर क्यों नहीं है जो इनके साथ जुड़े हैं वो भी वैसे ही है बिल्कुल असर क्यों नहीं है किसी पे क्योंकि खुद पे असर नहीं है कोई जी इसीलिए दूसरे पे भी नहीं है जी। तो कबीर जी कहते हैं मन मेरे भूले कपट ना जा, कप्टी जाए मत मतलू हमें नहीं चाहिए हमें तो अपना मन बनाना है वही जी जी ये जो करते है, करते रहे हैं अंत नवेरा, नवेरा तेरे जी पे जाए जी जी तेरे के साथ होगा जी तेरे से पूछा जाएगा कि भाई मैंने तुझे कहा था कि तू तो बड़े बड़े डेरे बना ले लंगर चला जी जी हाँ कोई खुद के पैसे से करता है खुद की माया से लगाता है जितनी भी उसके पास है जी वो कप्ट नहीं है जी वो करे खुद की कमाई करे जी जी जैसे किसान है थोड़ा बहुत पच्चीस तीस किलो उसने राशन अलग निकाला जी वो किसी को जैसे लंगर बना के खिला दिया जी वो कप्ट नहीं है जी वो अलग बात है जी लेकिन किसी से पैसा लेना जो परतन लिया पैसा किसी से भी लेना जी कुछ भी बोल कर लेना जी जहाँ पे परतन धन आ गया जी वहाँ पे कपट है जी क्यों भाई तेरे को ज्यादा पता है वो नहीं कर सकता वो नहीं लगा सकता जी जी किसी गरीब को वो भी दे सकता है बिल्कुल तू ज्यादा देगा जब कहता है ना मैं करूंगा मेरे को दे दो जी वो वो परपंच है बिल्कुल। वो है बिल्कुल कपट जी अंत नवेरा तेरे जी पे लीजा तेरे जी के साथ हिसाब किताब होगा जी तेरे से पूछा जाएगा इसलिए हमें ये करना ही नहीं है जी जी छिन छिन तन छिछीजे जरा जनावे तब तेरी कोई पानी हो ना पावे जी छिन छिन तन है जी जरा रोग है जरा जनाब है बिल्कुल बिल्कुल इसके अंदर जरा रोग है जैसे लोहे के अंदर वो लोहा कई बार आवाज नहीं कर रहा होता जी वो जंग उसको जिसको जंग कहते हैं जंग खा जाती है जी जी वो उसको लोहे को धीरे धीरे खाती है जी वो उसकी आवाज आती है जी ये जो तेरा ताने है इसमें भी जरा रोग है जी छिन-छिन कम ही हो रहा है ये बदलता जा रहा है बिल्कुल बिल्कुल हर पल बिल्कुल बुढ़ा हो जाएगा वृद्ध हो जाएगा जी ते तो बुद्धि भी काम करना छोड़ देती है जी छिन छिन छिजा है जी जरा जनाब है जी इसमें जरा रोग है पल पल कम होता जा रहा है शरीर तेरा है जो जी तब तेरी ओख कोई पानी ना पावे जी जब बिल्कुल वृद्ध हो जाएगा ओख कहते हैं जैसे हम मुंह को हाथ लगा लेते हैं ना जी उसमें पानी डाल के पी रहे जिसको बुक कह देते बुक भर के पीना जी जी हाथ से जी जी उसको ओख कहते हैं जी तब तेरी ओख कोई पानी न पावे जिस पत्नी के लिए जिन बच्चों के लिए काम कर रहा है ना लोगों का पैसा लिया लिया के खा रहा है जी इनके ऊपर लुटा रहा है प्राय धन जी पैसा लेके गुरु का पैसा लेके गुरु के नाम पे लेना प्रपंच करके जी जी ये प्रपंच है इसको संखिया कहा था किसी टाइम पे गुरु घर ने संखिया जी सा जग को खाए माया तो सपनी है भाई बिल्कुल तो खा रही है जिसको को तो जिन पे लुटा रहा है ना इन्होंने जब वृद्ध हो जाएगा ना तेरी ओख में पानी नहीं पाना गिलास से देना तो तेरे को बर्तन में पानी देना तो दूर की बात है जी इन्होंने तेरे को हुक्म भी पानी नहीं पिलाना है जी, इसके बर्तन धोने पड़ेंगे जी बर्तन तो तेरे को देंगे नहीं ओक में भी पानी नहीं डालेंगे किन के लिए कर रहा है ये प्रपंच तो ढो कर रहा है जो जी तब तेरी ओक कोई पानी हो ना पावे किसी ने पानी भी नहीं पिलाना तुझे बिल्कुल सब जी कहत कबीर कोई नहीं तेरा हृदय राम की ना जपे सवेरा आ गया ना हृदय में राम है जी अगली बात जी राम तेरे हृदय के अंदर है तू मंदिर बना किसके लिए रहा है मूर्ति बना किसके लिए रहा है जी ये प्रपंच है जी ये ढोंग है नाटक है ये जी जी कहते कबीर कोई नहीं तेरा तेरा यहाँ पे कोई नहीं आत्मा का यहाँ है, है कोई भी नहीं कोई नहीं आत्मा तो अकेली आएगी अकेली जाएगी जी तो फिर ये प्रपंच करने की जरूरत किसको है अपनी आत्मा को मनाना है अपने मन को मनाना है खुद से मना लो कहीं भी बैठ के मना लो बिल्कुल जिसने मनाना नहीं है वो कुछ भी करता रहे वो तो है बिल्कुल बिल्कुल दे राम ना जब, जब तक ये सूरज है ना शरीर चल रहा है जी राम को जप ले जी इसको समझ ले जपने का मतलब है समझना बिल्कुल इसको समझ ले ये अंदर कौन है जी ये बाहर के प्रपंच छोड़ दो नाटक छोड़ दो जी जी भाई जी का भव साहब जी की फते भाई जी का खास साहब जी की फते